बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम मूवीज़ ऑफ प्ले में करैक्टर के एक्शन और एक्शन के साथ साउंड इफ़ेक्ट, इन दोनों को इकट्ठा यूज़ करने का तरीका हम आपको बताएंगे कि ये साउंड इफ़ेक्ट जो हैं कुछ थोड़े बहुत जो हैं मूवीज़ के अंदर अपने डिफ़ॉल्ट में पड़े हुए हैं, उन्हें हमने किस तरीके से यूज़ करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। करैक्टर हर तरह की अलग-अलग जो है मूवमेंट एक्शन कर सकता है, वो मैं आपको बताता हूँ कि वो कैसे करते हैं। तो यहाँ से हम कोई भी एक आध लोकेशन पकड़ लेते हैं। ये देखें, यहाँ से हम इसे खोल लेते हैं। खोलने के बाद आप ऐसे काम करें कि हमें एक करैक्टर की ज़रूरत है। सबसे पहले आप इसकी दूसरी सेटिंग करें अपनी स्क्रीन की, इसे करीब कर लें, इसे इधर से रोटेट और थोड़ा सा पीछे कर लें। हम यहाँ पे चाहते हैं कि एक करैक्टर आए और आने के बाद वो डोर पे नॉक करे। तो यहाँ से हम इसे पकड़ लें। अच्छा, इसे रोटेट करते हैं हम थोड़ा सा, क्योंकि डोर उस साइड पे है। और ठीक है, अब हमने क्या काम करना है कि यहाँ से हमने जाना है प्रिपेयर पर जाना, हमने जाना है एक्शन पे। एक्शन पर जाने के बाद हमने जो नेक्स्ट काम करना है वो है हमारे पास डायरेक्ट के बाद आप चले जाएं नीचे। ये काफ़ी सारे ऐसे आपको मिलेंगे। ये वाले पहले जो हैं ये यूज़ हो चुके हैं। यहाँ से आप किसी को भी इसके साथ रिप्लेस कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पे दूसरा मिलिट्री है, यहाँ से मैं इसे ख़त्म करता हूँ। ख़त्म करने के बाद मैं इसके ऊपर डबल क्लिक करता हूँ। डबल क्लिक करने के बाद अब यहाँ से हम पकड़ लेते हैं, देखते हैं होम किधर लिखा हुआ है। ये है होम, ठीक है। होम में इधर है डोर नॉक, ठीक है। ये देखें, ये डोर नॉक कर रहा है ये, ठीक है। हम इस डोर नॉक को ओके करते हैं इधर से, और ये इसमें आ जाता है, इस बॉक्स में मिलिट्री की जगह पर ये रिप्लेस हो गया। रिप्लेस होने के बाद अब हम क्या काम करेंगे कि इधर से हम ये रेड बटन जो है इसे प्रेस करेंगे और साथ ही इसे डोर नॉक की ऑप्शन देंगे, ठीक है। अब देखें, हम इसे बैक करते हैं और डोर नॉक, ये डोर नॉक कर रहा है। अच्छा, ऐसे ही आपको यहाँ पे सैकड़ों की तादाद में मुख्तलिफ़ किस्म की इसकी मूवमेंट्स मिलेंगी, आपको अलग-अलग पड़ी हुई हैं, ठीक है। तो यहाँ से फ़िलहाल मैं आपको सिर्फ इतने बता रहा हूँ। यहाँ पे साउंड इफ़ेक्ट आ गया हमारे पास, ठीक है। इधर है दूसरा डोर बेल है, हॉर्न है, डोर नॉक है, ठीक है। इधर से आपने डायरेक्ट पे यहाँ पे आपने इससे रेड बटन को प्रेस करना है और डोर को हमने नॉक किया। इधर वो नॉक कर रहा, ठीक है। ये इस तरीके के साथ हम, मतलब इधर पड़ी हुई है डिफरेंट टाइप्स की है। ये डोर बेल भी है, ये हॉर्न है, ये इस हिसाब से अलग-अलग जो इसके अंदर डिफ़ॉल्ट में पड़ी हुई हैं ये वो वाली हैं, ठीक है। डिफ़ॉल्ट में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आप कोई नई इसे वो कोई एक्शन, हर तरह के एक्शन ये जो कर सकता है, ये डोर नॉक का है। इसके अलावा यहाँ पे तरह तरह के पड़े हुए हैं, देखें ये सारे अलग-अलग हैं। पॉलिटिक्स, पायरेट्स, मिलिट्री, लॉ, होम, हर तरह के इसमें पड़े हुए हैं। कि आप जैसे ये डांसिंग है, जैसे कि आप देखें इधर, ये देखें ज़रा कितनी उल्टी सीधी मूवमेंट्स वो कर रहा है डांसिंग में। ये देखें, ये
जैसा आपका दिल चाहता है, जो भी आपको एक्शन चाहिए इसका, उस हिसाब से आप इसे सिलेक्ट कर सकते हैं। ये पायरेट्स हैं, कहीं आगे पहुंच गया। अच्छा ये देखें, रिलीजियस है, ये देखें, ये दुआ मांग रहा है। ये इस तरीके के साथ आपको अलग-अलग जो भी आपको चाहिए हो आप इसे इसमें से ले सकते हैं। ये देखें, ये सुपर हीरो मैंने किया था, वो हवा में उड़ गया। ठीक है, इस तरीके के साथ आपको जो भी इसका एक्शन चाहिए वो आपको इस जगह पर मिल जाएगा। अदरवाइज़ अगर आप सिंपल करते हैं ना इस तरीके के साथ, फॉर एग्ज़ाम्पल ये करैक्टर एक्शन है, इसमें ये जो गिने चुने जो पड़े हुए हैं ये वाले, आपको इनके साथ ही काम करना पड़ेगा। तो यहाँ से बेहतर है कि आप इधर जाएं, इसे खोलना नहीं है, उससे पहले ही आपने डबल क्लिक कर लेना और ये खुल जाएंगे आपके सामने। जो जिस साइड पे आपने जो भी करना है वो आप कर सकते हैं। तो इसके अलावा जो साउंड थे वो मैंने आपको बता दिए हैं कि इसमें ये दूसरा प्रिपेयर में ये साउंड इफ़ेक्ट्स हैं, 6 इसके साउंड इफ़ेक्ट हैं जो इसके डिफ़ॉल्ट में इस वक्त पड़े हुए हैं। अगर तो आप इसका फुल वर्जन यूज़ करें तो फिर तो उसमें काफ़ी कुछ और भी है, करैक्टर ज़्यादा हैं, काफ़ी कुछ है और। तो अदरवाइज़ इसमें जो चीज़ें थी वो काम ऐसे करेगा। अगर आप फुल वर्जन भी लेते हो ना तो उसमें ये है कि इधर ये 9 पड़े हुए हैं, उधर ये काफ़ी सारे पड़े हैं, बस इतना सा डिफरेंस है। तो इस तरीके के साथ ये काम करेगा। ठीक है, ये देखें इस वक्त ये फाइटिंग के स्टाइल में। तो अगर तो आपको ये वीडियो अच्छी लगी है इस हिसाब से, जैसे मैंने आपको बताया करैक्टर की एक्शंस के बारे में बताया और जो मूवीज़ में पड़े हुए थे इसके डिफ़ॉल्ट में साउंड इफ़ेक्ट्स पड़े हुए थे, अगर आपको वो अच्छे लगे हैं तो फिर इस वीडियो को आप लाइक भी कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं। और मज़ीद अगर इस वीडियो के हिसाब से आपके पास कोई और भी क्वेश्चन है तो वो आप मुझे पूछ सकते हैं। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।